इस्लामाबाद के दिलकश मागला हिल में वाक़या पाइन सिटी वाटरफॉल, जो कि पीर सुहावा से सिर्फ 10 किलोमीटर की दूरी पर वाक़या है। ये कुदरती हुस्न से भरपूर एक खूबसूरत और पुरसुकून मकाम है। गर्मियों की तपती धूप में ठंडे पानी का बहाव और सब्ज़ दरख्तों का मंजर दिल को सुकून और आँखों को राहत बख्शता है। अगर आप भी फितरत के करीब एक पुरसुकून लम्हा गुजारना चाहते हैं तो पाइन सिटी वाटरफॉल आपके लिए बेहतरीन जगह है।